गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स एंड अस्सलाम वालेकुम। आज आप लोगों का वेलकम है हमारे पाकिस्तानी किचन में। तो आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी ब्लैक पेपर चिकन विद मशरूम्स। उसका बनाना बहुत ही आसान है। उसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स आए मैं आपको बताती हूँ। सॉल्ट, ब्लैक पेपर, वाइट पेपर, चाइनीज नमक, मशरूम्स, चिकन, कॉर्नफ्लोर, लहसुन का पेस्ट, अनियन, शिमला मिर्च, ऑयल, सोया सॉस, ऊस्टर सॉस, विनेगर। सबसे पहले अपने चिकन में 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और उसके बाद नमक और चुटकी भर ब्लैक पेपर। अब हम इसे मिक्स करेंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा चिकन रेडी हो गया है। अब हम इसे 15 मिनट के लिए साइड पे रख देंगे। अब हम आते हैं अपनी सब्जियों की तरफ। अब हम सबसे पहले अपने फ्राई पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अनियन और याद रखिएगा इन दोनों को सॉफ्ट होने देना है, ब्राउन नहीं। और शिमला मिर्च भी। अब हम आते हैं अपने चिकन की फ्राई की तरफ। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 3 टेबलस्पून ऑयल, हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट, अच्छी तरीके से हम हिलाएंगे और इसमें डालेंगे चिकन। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा चिकन सॉफ्ट हो गया है। उसमें हम मशरूम्स ऐड करेंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून नमक, फुल टी स्पून ब्लैक पेपर, फुल टी स्पून वाइट पेपर, अब इसे मिक्स कर लेंगे। जब तक हमारा चिकन रेडी हो रहा है तब तक हम अपनी सॉस रेडी कर लेंगे। 1 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून विनेगर, 2 टेबलस्पून ऊस्टर सॉस, 1, 2। अब हम इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें सॉस ऐड करेंगे जो हमने बनाई थी और यहूं। अब हम इसे 5 मिनट की तेज आंच में पकाएंगे। हमारा चिकन रेडी हो गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी शिमला मिर्च और अनियन जो हमने सॉफ्ट कर लिए थे। अब इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा चाइनीज नमक, चुटकी भर चाइनीज नमक, थोड़ा बस वाटर। अब इसको मिक्स कर अब हम इसे डिश आउट करेंगे। हमारा ब्लैक पेपर विद चिकन मशरूम्स रेडी है। अब इसे टेस्ट करेंगे। बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छी तरीके से ये रेडी हुई है। प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट एंड प्रेस द बेल आइकन। खुदा हाफिज।